जबड़े में क्लिक की आवाज़, क्या ये सामान्य है या ये समस्या है? डेफिनेटली ये समस्या है। चलो सबसे पहले देखते हैं कि नॉर्मल जबड़ा या टीएम जॉइंट कैसे होता है। हमारी जो ऊपर की हड्डी होती है ये सर के नीचे से फिक्स्ड होती है और जो ये नीचे का जॉ होता है ये मूवेबल जॉ होता है। नीचे के जबड़े का काम है जबड़ा खोलना, बंद करना, ग्राइंडिंग करना या क्लेंचिंग करना। ये सामान्य मूवमेंट्स है। जब भी ये सामान्य मूवमेंट्स में बाधा आती है तब आपको तकलीफ जैसे दर्द होना, जॉइंट में क्लिकिंग साउंड आना या मुंह कम खोलना, ऐसी समस्या हो सकते हैं। जबड़े में क्लिकिंग क्यों होती है आइए हम जानते हैं। यूजुअली ऊपर के और नीचे के हड्डी के बीच एक छोटी सी डिस्क होती है जो कुशनिंग इफेक्ट देती है आपके जॉइंट को। जब भी ये कुशन को या डिस्क को इंजरी पहुंचती है तो ये डिस्क जो है अपने जगह से हिल जाती है, जिसकी वजह से नीचे की हड्डी आपके ऊपर के हड्डी को घिसना शुरू होती है और इसके वजह से आपको क्लिक साउंड आता है। अगर आप ये क्लिक साउंड को काफ़ी समय तक अगर इग्नोर करते हो तो ये जॉइंट की समस्या जो है ये वर्सन हो सकती है और आपकी तकलीफ बढ़ सकती है। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपको क्लिक का आवाज़ आता हो या कोई पेन हो आपके चेहरे पे जिससे आप परेशान हो, आप अपने ओरल एंड मैक्सिलोफेशियल सर्जन से ज़रूर मिले। थैंक यू।